here as well. We need to grow with a thought that, look, tomorrow, somebody across the border is just somebody with a different nationality. They are still human. Masculinist, unfortunately, could not be here. He's told me that a few things which he wanted to put forward before I said my bit was, while politics is war by other means, diplomacy is definitely defense by other means. Keeping this in mind, we need to understand that as India and Pakistan, a lot of our diplomacy and a lot of our defense depends on us being friendly with each other. We are wasting our money on an arms race, where money which could be spent on many more things. If you see, Idi Sahib created such private infrastructure for healthcare, for taking care of poor people. This is where maybe our state's monies could be spent in a better way. But unfortunately, there are many things which are preventing us. And maybe us as citizens can take forward diplomacy where maybe our governments cannot tread. As Indians, I know for a fact, we can change the way we look at Pakistan. We always brought up to think that Pakistan is Dushmanhood. And that is all that Pakistan is. Now, this is troubling for someone like me, and it's troubling to think that if we continue these old hatreds, where we'll go to? My family, from both my grandparents' side, were from what is now Pakistan, and while there is a lot of old hatreds, old enmities amongst the old elder people in my family, I know as a young person, I don't want anybody to face what maybe they did face at that point of time. There's no need to bring this back. No need to bring such hatreds back. As Pakistani citizens, something which we would expect from India, from them, is for them to ask their government to, of course, stop differentiating between good terror and bad terror, and of course demand that their establishment start speaking in one voice, where we have an elected government which is in control of everything. We've seen many times when elected governments have tried to take forward peace processes with trade in mind. We've had Pakistani leaders come and tell us that let India's infrastructure boom be fueled by Pakistani cement factories. There is a larger need and economic demand for all of South Asia to come together for peace. We're making great strides with Bangladesh, Myanmar, a few steps back with Nepal right now, but the core thing right now which we need to focus on is trying to get India and Pakistan to have a conducive atmosphere to work together and manage spending their energies on uplifting their populations, building a strong South Asia. Because if we don't do that, we're always going to be at footnotes in history, where we'll be remembered through British rule, through trade, and not through actually building up and moving ahead as a civilization and as models for the world. Like Mr. Kulkarni said, if the European Union can come together after, I think, more than 200 years of non-stop war, there's no reason why 70 years of war between two states cannot be resolved, maybe if not now, maybe in the next 10 to 15 years. And we need to look at this and we need to try and build concrete steps as we as citizens. What do we want from our governments? There are so many things we can learn from Pakistan. For example, do Mumbaikars know that Karachi has a impeccable three-tier system of governance, something which we're just now seeing in Kejriwal's Delhi? Karachi has had this for a while. This is something we can pick up from them. India's telecom boom is something that Pakistan can learn from. And these are things that we as citizens can always ask our governments. This is what we want to learn. This is where we want to work. Why are you not letting us do this? And let's talk about the difficult issues. Yes, I'm not saying be silent about what's happening today in Kashmir. It is very important that dangerous voices emanating from Pakistani soil are silenced by the Pakistani government. It is equally important that voices
in India are moderated towards the thought that, look, we need to talk to another nation. We can't completely ignore them because that's not solved our problems so far. It's not going to solve our problems in the future. And I think that's all I wanted to say. And I'm really happy that there's so many people here who are thinking about it. And like Mr. Adolfi said, a lot of children here as well. We need to grow with a thought that, look, tomorrow, somebody across the border is just somebody with a different nationality. They are still human. ये साउथ एशिया होगा, ये यूरोपियन यूनियन होगा, ये होगा, ये होते हुए अगर जय जगत नहीं होगा, दुनिया एक नहीं जब तक होगी, तब तक ये दुनिया के मसले जो है वो खत्म होने वाले नहीं है। धन्यवाद। काम है ये, और कठिन जितना होता है काम, उतना चैलेंज वाला होता है, उतना काम करने का भी मजा आता है। आसान नहीं है, लेकिन मायूस होने वाला भी नहीं है, क्यों समय बदल रहा है। 1947 का भारत पाकिस्तान और 2016 का भारत पाकिस्तान में भी बहुत पानी बह गया है। पहले के हालात और अभी के हालात बदल रहे हैं, लेकिन परिस्थिति में जो पॉलिटिकली चेंज जो है, जो हथियार की जो लड़ाई है और जो सत्ता की लड़ाई है, दोनों जगह पर अगर हम देखें कि पाकिस्तान को भारत का डर दिखाकर उनको वोट मांगना है और हमारे यहाँ पर पाकिस्तान का डर दिखाकर वोट मांगना है, ये जो वोट की राजनीति जो है उस पर कहीं तो भी हमको चोट करने की बहुत ज़रूरत है। लोगों को मिलने देने के लिए यही लोग आते हैं बीच में। हम बहुत कोशिश करते हैं, हमको पाकिस्तान जाना है तो दिल्ली जाना पड़ता है। एक हाई कमीशन का दूसरा कोई एक बम्बई जैसे शहर में हम नहीं कर सकते। इतने साल हो गए हैं, कितने लोगों को जाना चाहते हैं, वहाँ से कितने लोग आना चाहते हैं, उससे ज़्यादा यहाँ से कितने लोग पाकिस्तान जाना चाहते हैं। पैसा होते हुए वो अमेरिका जा सकते हैं, कहीं और जा सकते हैं, लेकिन बगल में पाकिस्तान जा नहीं सकते हैं। वो मिलना ही नहीं देना चाहते दोनों मुल्क की सरकार। अगर ज़्यादा मिलेंगे तो फिर ये हमारा जो धंधा है वो बंद हो जाएगा। 2012 में मैं गया था कराची में, मुझे जाने का मौका मिला, तब मुझे ईदी साहब से मिलना था लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई। लेकिन आज इस गांधी ईदी कार्यक्रम में आने का एक मौका मिला, मुझे बहुत अच्छा लगा। लोगों ने, मुझे लगता है हॉल के बाहर ये जो कैंपेनिंग है, ये जो भारत पाकिस्तान की बात है, ये हॉल के बाहर होनी चाहिए, लोगों के बीच में होनी चाहिए। दूसरी बात, कभी भी इस तरह की घटना होती है, बम्बई में हमला होता है या और कुछ होता है, तो हमको डर के फिर हम जैसे लोग होते हैं, हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है लोगों के बीच में। फिर देखो ना, तुम ये बात कर रहे थे, देखो ये कर रहे हैं। ऐसे वक्त हमारी भी और हमारे साथियों की परीक्षा का समय होता है, और उस वक्त अगर हमारे जैसे लोग अगर खड़े होंगे तो इनके ये जो और नाटक है ये 10-15 साल में ख़त्म होने वाले। ये बहुत लंबा, मैं देख रहा हूँ, बहुत लंबा समय नहीं चलने वाला है। तो ये जो साउथ एशिया की बात करते हुए लास्ट में मैं कहूँगा, जो विनोबा जी कहते थे, हमको जय जगत से कम की बात नहीं करनी चाहिए। ये साउथ एशिया होगा, ये यूरोपियन यूनियन होगा, ये होगा, ये होते हुए अगर जय जगत नहीं होगा, दुनिया एक नहीं जब तक होगी, तब तक ये दुनिया के मसले जो है वो ख़त्म होने वाले नहीं है। धन्यवाद। साथियों, मेरे पास ज़्यादा बात कहने की नहीं है, दो बात को कह के ख़त्म करूँगा मैं। अभी हुसैन साहब ने एक बात कही कि जय जगत की बात की, उससे पहले एक बात मैं बता दूँ। 1947 का भी जो क्लिप दिखाया गया था, उसमें जब जब भी देखते हैं दिल भर आता है। लाखों करोड़ों इंसानों की जाने गई थी, छोटे बच्चे, मासूम औरतें, और लाखों करोड़ों की जाने दे करके ये हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। हमारे हिसाब से तो इस आज़ादी पे हज़ार दफ़ा लानत है, जो करोड़ों की जाने को खो करके हिंदुस्तान की आज़ादी चाहा, दोनों मुल्कों की बर्बादी चाही, दोनों मुल्क बर्बाद हुए। और हमारे बड़ों ने जो गलती की उसका खमियाजा आज तक हम भुगत रहे हैं, दोनों मुल्कों के लोग। जैसे हुसैन भाई ने फरमाया, मैं उनकी बात की तायद करता हूं मैं, कि इस हिंदुस्तान में जो उन्होंने जो आग लगाई, अब हमें ये चाहिए कि उनको भुला करके उनकी गलतियों को, जैसे हमारे एक शेर है कि लभों ने खता की तो सदियों ने सजा पाई, हमारे बुजुर्गों ने गलती की और उसका खमियाजा करोड़ों अरबों इंसान हम भुगत रहे हैं।
जो ये सुधीर कुलकर्णी साहब ने जो ये प्रोग्राम बनाई है, जो फाउंडेशन बनाया है, मैं मुबारकबाद देता हूँ। ये काबिले तहसीन है, लेकिन कुलकर्णी साहब आपसे एक हमारी दरखास्त है। जय जगत का जो अभी हुसैन भाई ने बताया था, हम इंसान पूरे दुनिया के वारिस बना के भेजे गए हैं और एक माँ बाप के औलाद हैं। कोई हमारा हिंदुस्तान और पाकिस्तान और चाइना नहीं। हमें चाहिए कि हम फिक्र करें अमेरिका के इंसानों के भी, जापान के भी, चाइना के भी, पूरे दुनिया के इंसानों की हम फिक्र करें। तो आपकी जो तंजीम है, इसकी इतनी अशद ज़रूरत है, इतनी सख्त ज़रूरत है कि आलमी सतह पे पूरे दुनिया के हर मुल्क में आप एक उसका एक ब्रांच खोलें और इसको आम करें, इस दावत को। यही एक मसले का हल है। इसके अलावा मिसाइल और बारूद और ये लड़ाई कोई मसले का हल नहीं, बल्कि मर्द बढ़ता गया जो जो दवा की। जितने लोग बड़े बड़े पढ़े लिखे आ रहे हैं पूरे रुए ज़मीन पे, मसले को हल करना चाहते हैं, उससे दिन पर दिन और मसला उलझता जा रहा है। यही एक रास्ता है जो कुलकर्णी साहब ने अपनाई है। मैं इसको मुबारकबाद देता हूँ, मैं तायद करता हूँ इनकी, कि पूरी दुनिया में हर जगह इसके ब्रांच बनाए जाएँ और इस आम को आम किया जाए और आवाम को जहन साजी की जाए, उनका मिजाज बनाया जाए। इसी में सारी दुनिया की कामयाबी है। बस यही हमारी कामना है। बस मी मराठीत बोलेन, चालेल? आजच्या कार्यक्रमाचं ऑर्गनाइज करण्याची संधी कुलकर्णी सरांना दिली, त्याबद्दल पहिल्यांदा मी धन्यवाद बोलेन। कारण पाकिस्तान म्हणजे आपल्याला प्रेम व्यक्त करायचं असतं तेव्हा युथची भाषा, त्यामुळे मी त्या भाषेत बोलेन की आम्हाला व्हॅलेंटाईन डे असतो, पण ज्यावेळेस पाकिस्तानला शिव्या द्यायचं असेल तर आम्हाला ट्विट करतो, आम्ही व्हॉट्सअपवर बोलत असतो। पण सर, तुम्ही आम्हाला प्रेम व्यक्त करण्याची एक संधी दिली आणि हा कार्यक्रम त्या निमित्तानं आहे की आम्ही देखील नुसतंच पाकिस्तानलाच नाही तर पूर्ण साऊथ एशियावर आमचं प्रेम आहे, जगावर आमचं प्रेम आहे हे सांगायची संधी आम्हाला अशा कार्यक्रमातून आपण दिली, त्याबद्दल पुन्हा एकदा धन्यवाद। मी विद्यार्थी भारती संघटनेच्या और संघटनेची एक प्रतिनिधी म्हणून पण बोलेन। जेव्हा आम्ही पहिल्यांदा कारवा काढला होता एशिया टू गाझा आणि दुसरा कारवा होता ग्लोबल मार्च टू जेरुसलेम, तर त्यावेळेस जेव्हा व्हाया पाकिस्तान सगळे कारवा होत होते, तर ज्यावेळेस आमचे प्रतिनिधी पाकिस्तानला पण जाणार आहेत, सगळ्या देशांची माहिती देत होते की ह्या देशात जाणार, त्या देशात जाणार, पण ज्यावेळेस पाकिस्तानचं आम्ही सांगत होतो की बाबा आम्ही पाकिस्तान मधून पण जाणार आहोत, अरे बापरे तिकडे जाणार मग आपण काय करणार अशा पद्धतीने, मग तिथे तुमच्यावर बॉम्बच टाकणार आणि इतक्या म्हणजे मग ते तुम्हाला मारूनच म्हणजे जरा आपण मी हे खऱ्या त्यांच्या ज्या भावना प्लीज त्यांना तशा भाषेत सांगते। पण साथी इथे सगळे उपस्थित आहेत जे त्या कारवाला गेले होते, सगळ्यात जास्त स्वागत उत्तम प्रकारे जोरदार मन म्हणजे ज्याने आत्मीयतेने ज्यांनी स्वागत केलं अशा देशाचं नाव म्हणजे पाकिस्तान होत, आणि ते अशा पद्धतीचं स्वागत आहे ते आता देखील सांगतात की कधीही कुठेही त्यांचं स्वागत झालं नाही अशा पद्धतीचं ते स्वागत होतं। हे सांगण्याचं तात्पर्य म्हणजे की आपल्याला ज्या चॅनलच्या माध्यमातून असेल जे आपण तरुण पिढी आता सगळं मोबाईलवर जे वाचत असतो सगळं काही तसंच नाहीये, आणि ते सेम भावना त्यांच्या देखील आहेत। त्यांना देखील जेव्हा त्यांच्या देशाचं नाव येतं बॉम्बस्फोट झाला लगेच टायटल येते 2 मिनिटांमध्ये पाकिस्तानने केलेलं आहे आणि त्या संघटनेचं पण नाव येतं, तर त्यांना देखील तितकंच वाईट वाटतं। आपल्याला जेवढा राग येतो त्या पद्धतीने त्यांना देखील वाईट वाटतं की आमच्या देशाचं नाव लगेच जॉईन केलं जातं। त्यामुळे मला असं वाटतं आणि त्यांच्या देशात मला असं वाटतंय की जर मी पॉलिटिकली क्लिअर असेल तर की त्यांच्या देशामध्ये आपल्या देशापेक्षा जास्त बॉम्बस्फोट होतात आणि त्यांना देखील त्यात सामना करावा लागतो ज्याचा आपण सामना करतो, म्हणजे आतंकवाद असेल, आपल्या इथला जातीवाद असेल, धर्मवाद असेल, कट्टरतावाद असेल, ह्या सर्वांचा सामना त्यांना देखील तेवढाच करावा लागतो, उलट पक्षी मी म्हणेन की जास्त करावा लागतो। दुसरं एक कारण वर्षा मला असं वाटतंय तो मला चिठ्ठी देईल, त्याच्या अगोदरच मी ट्विटच्या भाषेत सांगते की दोन्ही देशांना मला असं वाटतंय की मैत्री करायचे आणि फक्त लोकांना मैत्री करायचे, मात्र जे राजकारणी आहेत मी एका पॉलिटिकली कोणत्याही पार्टीचं मला नाव घ्यायचं नाही,
पण जी इच्छाशक्ती हवी आहे ती राजकीय इच्छाशक्ती हवी आहे आणि ती इच्छाशक्ती जागृत करण्याचं काम जर कोण करू शकतं तर आपण देशाचे नागरिक करू शकतात आणि त्यांच्यावर दबाव आणण्याचं काम आपण करू शकतो. कारण वेपन इंडस्ट्री असेल किंवा ज्याला असं म्हणतो की आपण ज्याला म्हणतो की जातीवादी परिस्थितीमध्ये असतील, धर्मवादी असतील, ह्या सगळ्यांना विरोध किंवा उत्तर चोख उत्तर जर कोण देऊ शकेल तर ते म्हणजे ह्या देशाचे नागरिक आणि त्या देशाचे नागरिकच याला उत्तर आहे. फक्त एवढं शेवटी म्हणेल की जसं व्हिडिओ आपण टिकली बघितलेली आहे की साथीने कुछ नया करे, कुछ नया कर दिखाए. आणि मला असं वाटतं ही कुठेतरी आपण वेगळ्या पद्धतीची सुरुवात आहे. कारण 13, 14, 15 या तिन्ही देशी म्हणजे आता आपण ज्या पद्धतीने इकडे साजरा करतोय आपला स्वातंत्र्य दिन, पाकिस्तानचा स्वातंत्र्य दिन, त्याच पद्धतीने गांधीजी कॅम्पेन पाकिस्तानमध्ये देखील होत आहे आणि ती लोक देखील भारताचं. कारण इथे 15 तारीख टाकली तेव्हा कोणाला प्रॉब्लेम म्हणजे एरवी जेव्हा पत्रक वाढले पण 14 का हा एक मोठा प्रश्न होता. तर मी त्याचं उत्तर देईल की तिकडे देखील 15 टाकलेला आहे त्यांच्या पत्रकामध्ये आणि ती लोक देखील 15 तारीख साजरी करतात. आणि ह्याची सुरुवात आपण सगळ्यांनी केलेली आहे. पुन्हा एकदा वर्षाचे सगळ्यांचे आभार मानते. धन्यवाद.